आप भी अपनी वीडियोस के लिए वायरल साउंड इफेक्ट ढूंढते-ढूंढते थक गए हो, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में आपको एक ऐसी वेबसाइट बताने वाला हूँ, जिसे यूज़ करके आप थाउज़ेंड्स ऑफ वायरल साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो, जो कि बड़े क्रिएटर्स अपनी वीडियो में यूज़ करते हैं। तो चलो बताता हूँ कौन-सी है। तो ये वेबसाइट का नाम है माई इंस्टेंट। यहाँ पे आपको थाउज़ेंड ऑफ साउंड इफेक्ट फ्री में मिल जाएँगे एंड यहाँ पे आप साउंड इफेक्ट अपने कैटेगरी के हिसाब से भी ढूँढ सकते हो। एंड जो भी डाउनलोड करना हो सिंपली स्क्रॉल डाउन करना है एंड डाउनलोड MP3 वाला ऑप्शन है उस पर क्लिक कर लेना है एंड आपका जो साउंड इफेक्ट है डाउनलोड हो जाएगा।